बरसात में नहा रहा है? सॉरी मम्मी। तेरे पापा कहाँ गए? वो तो खेत में नहाने गए। अच्छा अभी बताती हूँ। यहाँ तुम अकेले अकेले? अरे प्रीति मैं तुम्हें बताने वाला था, लेकिन बरसात इतनी मस्त हो रही थी इसलिए भूल गया। लेकिन बाबू इस पर तुम बैठोगे तो टूट जाएगा। मैं आई और बरसात ही चली गई। तुम कहो तो बरसात कर दूं? तुम ये कर सकते हो? हाँ। ये कैसे किया? ऐसे। वाह तुम तो बिन मौसम भी बरसात कर। मैं दुर्गा माँ हूँ, तेरा घर धन दौलत से भर दूंगी। बस तू वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में लिख दो जय माँ भवानी। कर सकते हो? अरे हाँ, मौसम से याद आया दोस्तों, मेरा एक सॉन्ग आया जिसका नाम है सावन आया सुरेटर सॉन्ग। जाओ यूट्यूब पे सर्च करो, जिसमें मैंने ऐसी आर्टिफिशियल बारिश की है, बहुत मेहनत की है, जाओ और देख कर आओ।